बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आई एम मोहम्मद इदरीस, फिजिक्स टीचर, उस्मा कॉलेज चकवाल। मोस्ट वेलकम टू फर्स्ट ईयर फिजिक्स क्लास। डियर स्टूडेंट्स, सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल फॉर गेटिंग द लेटेस्ट वीडियो ऑफ योर फिजिक्स क्लास। Now we come to our today lesson. Today our lesson is chapter 1, chart question, part 2, all Punjab boards of 2011 to 2019. This is our second lesson in which we will discuss the chart question of previous board exam from 2011 to 2019. So, dear students, our first question, that is a draw a table for the base units. This is our question, and it is repeated 4 times in the exam. So, table first column, that is a base quantity. This is our first column. Second is our base unit, and then symbol. First quantity is length. Its base unit is meter and length is its symbol is meter. Second is mass and then kilogram in its unit and kg is symbol. Same like that. After that, time, that is another our physical quantity. And now second is its unit and its symbol is SCC. Electric current. All these are base units. Base quantities and their units are base units and their symbols are given. So electric current, its a unit is ampere and it is denoted with A. And thermodynamic temperature, simply we all say it temperature, its unit is a Kelvin and it is a K. Its symbol is K. Absolute amount of substance, it is a unit is mole, that is we say it a share ki miqdar in your Urdu language. And that is its unit is a mole, and this is a MOL, it's a symbol. And then luminous intensity, its unit is a candela, and we represent it with the CD, this is its symbol. So dear students, this is a table for base units, and it's repeated 4 times in your previous exams. Now we move to our next question, that is, what do you mean by scientific notation? Scientific notation se kya murad hai? Give an example. And this is repeated 3 times. This short question is repeated 3 times. As you know that last time I told you that your short question contains 44 marks in your final exam, and out of which 60% from your exercise short question from your textbook and 40% which is from the topic. So these type of question, this is a short question from your book, inside from your topics. So dear students, scientific notation ko hum discuss kar chuke hain. Kya the standard form jab hum power of 10 surat mein represent karte hain, that is called a scientific notation. Yani standard form mein number jo likha hota hai, that sometime may be very large number and sometime it may be very small number. And when we represent it in the power of 10, then why we represent power of 10? Because it is easier to describe this number. So that process is called a scientific notation. और इसका major rule क्या है? इसका major rule ये है कि हम क्या करने decimal point को after 10 non-zero digit के बाद रखना है। ये आप देख रहे हैं, हमारे पास इसकी example 134.7 है, तो हमने क्या करने decimal point को यहाँ से move करा के इसे इधर यहाँ 10 non-digit के बाद हमने decimal point को रखना है। और जितने डिजिट हमने डेसिमल पॉइंट को मूव करे इतनी तरफ पास पावर की सूरत में आ गए, दैट इज कॉल्ड अ साइंटिफिक नोटेशन। इस एग्जांपल में देखिए 134.7 एग्जांपल है, इसमें हमने डेसिमल पॉइंट जो है वो राइट से लेफ्ट टू डेसिमल प्लेस हमने मूव कराया। तो क्योंकि रूल ये है कि आपके पास 1 नॉन जीरो डिजिट जो है डेसिमल पॉइंट से पहले होना चाहिए। देखिए आपका 1 नॉन जीरो डिजिट डेसिमल पॉइंट से पहले लेफ्ट साइड पे मौजूद है, और हमने 2 स्टेप क्या किए, डेसिमल पॉइंट को मूव कराया, तो आपके पास पावर क्या आ गई, 2 आ गई। सो दैट मेथड इज कॉल्ड द साइंटिफिक नोटेशन।
इसको इसलिए यूज करते हैं. सम टाइम नंबर्स क्या होते हैं, दे आर वेरी लार्ज नंबर्स एंड इट इज डिफिकल्ट डिस्क्राइब इन स्टैंडर्ड फॉर्म. एंड सम टाइम नंबर्स आर वेरी स्मॉल, इट इज वेरी डिफिकल्ट डिस्क्राइब. फॉर एग्जांपल रेडियस ऑफ ए एटम, इट इज वेरी डिफिकल्ट डिस्क्राइब, इट इज सो स्मॉल. देन वी कन्वर्ट इट इन द साइंटिफिक नोटेशन, देन इट्स डिस्क्रिप्शन इज वेरी इजी. सो दैट टाइप ऑफ मेथड इज कॉल्ड अ साइंटिफिक नोटेशन. वी रिप्रेजेंट अ स्टैंडर्ड फॉर्म नंबर इनटू द यूजिंग अ पावर ऑफ 10, दैट इज कॉल्ड अ scientific notation. After that, dear students, next question is write down 4 convention of indicating units. Ab ye aapke paas ye question kya hai, aapke paas possible ho sakta hai ji, koi bhi short question is tarah ka de sakte hain ki koi jo hai koi bhi 4 jo hai convention for indicating units leke aapki book mein by detail mein ye likha hua hai. To first aapke paas kya full name of unit does not belong with the capital letter ji. कहते जब आपने पूरी यूनिट लिखनी हो, पूरी यूनिट का नेम लिखना हो, देन फर्स्ट लेटर डज नॉट स्टार्ट विद द कैपिटल लेटर जी, डज नॉट बिगिन विद द कैपिटल लेटर जी. इवन ये किसी साइंटिस्ट का नाम ही क्यों ना हो तो भी क्या होगा, उसका फर्स्ट लेटर छोटा ही होगा. जैसे न्यूटन जो है, दैट इज यूनिट ऑफ फोर्स, तो इसमें न्यूटन क्या साइंटिस्ट का नेम है. जब कहते हैं यूनिट को आप पूरे नेम से लिखेंगे, देन क्या होगा, इसका पहला लेटर जो बिगिन होगा वो भी स्मॉल ही होगा, बड़ा लेटर नहीं लिखा जाएगा जी. नेक्स्ट पॉइंट दैट इज अ सिंबल ऑफ यूनिट नेम्ड आफ्टर अ साइंटिस्ट एज इनिशियल कैपिटल लेटर जी. तो सेकंड आपके पास कन्वेंशन कहता है अगर ऐसी यूनिट जिसका नेम जो है आफ्टर साइंटिस्ट के साथ हो, तो उसका पहला लेटर हमेशा क्या लिखते हैं, बड़ा लिखते हैं जी. ये आपके पास कहा जा रहा है कि यहाँ आपके पास क्या है, सिंबल ऑफ यूनिट नेम आफ्टर अ साइंटिस्ट जी. अगर आपके पास क्या सिंबल ऑफ यूनिट लिख रहे हैं और वो क्या है साइंटिस्ट के नेम पर हो, तो उसका पहला लेटर क्या लिखते हैं, बड़ा लिखते हैं. जैसे आप पास ये एन लिखे, एन कैपिटल फॉर न्यूटन जी, तो ये एन कैपिटल अगर ऐसे सिंबल के तौर पे होगा तो ये आप पास क्या है यूनिट ऑफ फोर्स के लिए यूटिलाइज होता है, एन फॉर न्यूटन विच इज यूनिट फॉर फोर्स. सो एन यहाँ क्या लिखेंगे, तो कैपिटल लेटर लिखेंगे सिंबल के तौर पर. लेकिन ये याद रखें जब हम इसे ऐसे इस यूनिट को पूरा नाम देंगे तो फिर आप ये सारे स्पेलिंग इसके छोटे ही लिखेंगे जी. लेकिन जब आप इसे सिंबल के तौर पे लिखेंगे, सिर्फ एक लेटर लिखेंगे, तो तब क्या होगा, एन फॉर न्यूटन यानी पहला लेटर का बड़ा होगा. एंड देन प्रीफिक्स शुड बी रिटन बिफोर द यूनिट्स विदाउट एनी स्पेस. कहता है यूनिट से पहले जो प्रीफिक्स है वो विदाउट एनी स्पेस हो. तो यहाँ आप देख रहे हैं, ये आपके पास माइक्रो यहाँ प्रीफिक्स है, ये देखिए 10^-6 मीटर है. तो कहते हैं ये यूनिट से पहले जो प्रीफिक्स लिखा हो तो विदाउट एनी स्पेस हो. तो यहाँ देखें माइक्रो के बाद मीटर, तो यहाँ कोई स्पेस आपने नहीं देनी थी. एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट कहते हैं कंपाउंड प्रीफिक्स आर नॉट अलाउड. बताया जा रहा है कि कंपाउंड प्रीफिक्स जो है वो अलाउड नहीं है जी. तो कंपाउंड प्रीफिक्स क्या है, ये देखिए आप पास 1 μF, ये आप पास एग्जांपल दे दी. कंपाउंड मीन यानी दो दफा एक साथ कंसेक्यूटिव, कहते हैं ये अलाउ नहीं है. कहते हैं माइक्रो जो होता है वो 10^-6 होता है. एंड 10^-6 यानी दोनों बेस मल्टीप्लाई होता है, एक्सपोनेंट ऐड और 10^-12 बन जाते हैं. और 10^-12 के कहते हैं पीको का वार्ड होता है जी. ये आप देखें पीको फेरेड लिखा हुआ आगे. कहते हैं बजाय आप दो दफा माइक्रो माइक्रो फेरेड लिखें, कहते हैं दैट इज कॉल्ड अ कंपाउंड प्रीफिक्स एंड इट इज नॉट अलाउड इन द कन्वेंशन फॉर इंडिकेटिंग यूनिट्स. इसके लिए आप क्या लिखेंगे, 1 pF लिखेंगे ताकि इसको प्रॉपरली सॉल्व करके लिखें. तो ये इस तरह कहा गया है जी. तो इसमें कोई क्वेश्चन है जी स्टूडेंट, देन यू कैन आस्क क्वेश्चन. डी स्टूडेंट नेक्स्ट आवर क्वेश्चन इज दैट डेंसिटी ऑफ एयर इज 1.2 kg/m³. चेंज इट इनटू ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर जी. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ी प्यारा क्वेश्चन है जी. तो कहते हैं जी कि आप पास डेंसिटी ऑफ एयर है वो 1.2 kg/m³ है, इसको आप ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूबिक में चेंज करना है. अभी देखें यहाँ आप पास ये बड़ी यूनिट है किलोग्राम, तो डेफिनेटली इसे ग्राम में आपने चेंज करने ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर कहा गया. तो डेफिनेटली 1 kg में जो होते हैं 1000 g होते हैं. तो लिहाजा हमने इसे क्या करिए, देखिए हमने 1000 से इसे क्या कर दिया, मल्टीप्लाई करा दिया. और उसके बाद क्या है, डिवाइडेड बाई ये मीटर है जी. उसने कहा जी सेंटीमीटर क्यूबिक में चेंज करें, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूबिक में डेंसिटी को चेंज करें. तो 1 मीटर में 100 cm होते हैं, ये देखिए हमने उसकी जगह मीटर की जगह 100 लगा दिया पावर 3 इसी तरीके से. और इसे हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, सॉल्व करेंगे, दैट इज 1.2 × 1000 डिवाइडेड बाय, ये देखें पावर 3 है. तो यहाँ से 3 टाइम क्या लिख दिया, 100 लिख दिया. इसको उसने ओपन किया है,
डायरेक्टली भी कर सकता था लेकिन उसने ये स्टेप ले लिया, दैट्स गुड। तो इसने क्या किया, पावर 300 की 3 टाइम्स लिख दी है एंड देन आफ्टर कैलकुलेशन ये आपके पास आ गई है, दैट इज 0.0012 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, यानी इसने ये 1.2 किलोग्राम डेंसिटी ऑफ एयर, दैट वाज द 1.2 किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर, इसको उसने सेंटीग्राम ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूबिक में चेंज कर दिया। इस तरीके से ये चेंज हुई है। ये याद रखें स्टूडेंट, जब भी आप बड़ी क्वांटिटी होती है, बड़ी यूनिट होती है, उसको छोटी यूनिट में आने के लिए आप मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ किलोग्राम एक बड़ी यूनिट थी तो ग्राम एक छोटी यूनिट है, इसको हमने क्या किया 1000 से मल्टीप्लाई किया। इस तरह मीटर जो है वो बड़ी यूनिट है, सेंटीमीटर छोटी यूनिट है, इसको हमने 100 से मल्टीप्लाई किया क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। सो इस तरीके से आफ्टर कैलकुलेशन हमने क्या कर दिया, इसको कर लिया। ये बड़ा अहम शॉर्ट क्वेश्चन है, ये पॉसिबल है आ जाए जी। तो नेक्स्ट आपके पास क्या है, व्हाट आर द टू प्रिंसिपल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन आइडियल स्टैंडर्ड जी। कहते हैं जो आइडियल स्टैंडर्ड है उसके लिए दो मेजर प्रिंसिपल जो है कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होने चाहिए, ये पूछा जा रहा है। ये टू टाइम ये क्वेश्चन क्या हुआ, रिपीट हुआ सबका एग्जाम में। इसमें देखें कहते हैं आइडियल स्टैंडर्ड के लिए दो प्रिंसिपल चाहिए, इसमें बता रहा है कि आइडियल स्टैंडर्ड के लिए दो प्रिंसिपल चाहिए। क्या होते हैं, एक्सेसिबल, यानी हर बंदे की इसकी क्या हो, एक्सेस हो, यानी पहुंच सकता हो, यानी इसे अडॉप्ट कर सकते हो आसानी के साथ। एंड सेकेंड इज दैट इट इज द इनवेरिएबल, इनवेरिएबल का मतलब ये तब्दील ना हो, ये ना उसकी मैस में ट्रांजिशन हो रही हो और वो उसकी मैस या उसका वेट जो है, उसका साइज जो है बार बार कम ज्यादा हो रहा हो, जिसकी वजह से उसका स्टैंडर्ड जो है वो चेंज होता हो, ये ऐसा ना हो जी। ये दो मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, एक तो एक्सेसिबल हो हर एक को, हर एक की पहुंच में हो, और दूसरा आपके पास इनवेरिएबल हो यानी चेंज ना होता हो जी। ये दो आपके पास के मेजर प्रिंसिपल है इसके, दैट इज आइडियल स्टैंडर्ड के लिए ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स लाजमी होने चाहिए। नेक्स्ट डी स्टूडेंट्स, आवर क्वेश्चन इज व्हाई डू वी फाइंड इट यूजफुल टू हैव अ टू यूनिट्स फॉर द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। ये कहता है कि अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए दो यूनिट्स जो है वो यूज करते हैं, विच इज अ किलोग्राम एंड मोल। तो ये आपका एक्सरसाइज क्वेश्चन भी था, इसमें हमने एक्सरसाइज में भी डिस्कस किया था। तो ये आप पास डी स्टूडेंट, ये क्वेश्चन 21 टाइम्स क्या हो चुका है, रिपीट हो चुका है मुख्तलिफ बोर्ड्स के मुख्तलिफ पेपर्स में। तो कहते हैं कि हमारे पास जो दोनों यूनिट्स हैं ये बोथ आर सूटेबल एंड डिस्क्राइब द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। तो किलोग्राम कब यूज करते हैं स्टूडेंट, किलोग्राम उस वक्त यूज करते हैं जब हम मैटर को जो है उसका मैक्रोस्कोपिक बिहेवियर जो है हम डिस्कस कर रहे हैं। मैक्रोस्कोपिक बिहेवियर में क्या होता है, हम ऑर्डिनरी मैस को क्या करते हैं, डील करते हैं उसमें, उसके इंटरेक्शन ऑफ एटम या नंबर ऑफ एटम कंपाउंड नहीं करते, उस पर हम सिंपली जो है ऑर्डिनरी मैल को डील मैस को हम डील कर रहे हैं, मैटर को डील कर रहे हैं। जैसे आप एग्जांपल दिए था कि आपने 10 किलोग्राम चावल खरीद लिए, 20 किलोग्राम शुगर ले ली, लाइक दैट। उस वक्त आप जब ऑर्डिनरी मैस को डील कर रहे थे उस वक्त हम क्या करते हैं, नंबर ऑफ एटम के साथ हमारा कोई कंसर्न नहीं होता, दैट इज कॉल्ड अ मैक्रोस्कोपिक बिहेवियर ऑफ द मैटर और ऑब्जेक्ट्स। इस टाइम हम क्या करते हैं, किलोग्राम जो है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए यूज करते हैं जी। और जब हमारा जो कंसर्न कब हो, जब हमारा कंसर्न क्या हो, माइक्रोस्कोपिक बिहेवियर ऑफ द ऑब्जेक्ट हो। ये देखें आप पास माइक्रोस्कोपिक बिहेवियर ऑफ ऑब्जेक्ट से जब हमारा कंसर्न हो, उस वक्त हम जी स्टूडेंट्स क्या करते हैं, मोल यूनिट यूज करते हैं। जब हम मोल यूनिट यूज करते हैं उस वक्त हमारा जो कंसर्न होता है नंबर ऑफ एटम्स पर होता है कि इस एक ग्राम में या एक क्या करते हैं जो यूनिट जो है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड अ मोल। सो हमारा कंसर्न क्या है, उस वक्त नंबर ऑफ एटम्स मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो उस वक्त जो है इसका यूज जो है एज ए माइक्रोस्कोपिक बिहेवियर के तौर पर यूज हो रहा होता है। हमारा कंसर्न इंटरेक्शन ऑफ एटम्स नंबर ऑफ मॉलिक्यूल या नंबर ऑफ एटम्स से होता है, दैट इज कॉल्ड एवोगाड्रोस लॉ। हमने इसको टॉपिक में बड़े डिटेल से डिस्कस किया था। तो ये 21 टाइम्स रिपीट हो चुका है, सो डियर स्टूडेंट्स दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। And next our question is define and explain the supplementary units. So supplementary units के ये आपके पास के 3 times repeat हो चुका है, या इस question को थोड़ा twist देके पूछा जाता है, differentiate between radian and steradian जी। यानी इस question को मुख्तलिफ अंदाज में पूछा जा सकता है, यानी पहले उसने पूछा है define supplementary units क्या होती है, या फिर उसने बताया पूछा है जी क्वेश्चन डिफरेंस बिटवीन द रेडियन एंड स्टी रेडियन में डिफरेंस बता दें, या सिंपल उसने कह दिया इधर देखें कि डिफाइन रेडियन एंड स्टी रेडियन को क्या कहते हैं, डिफाइन कहते हैं जी, या फिर कहता है जी डिफाइन द सप्लीमेंट्री यूनिट ऑफ प्लेन एंड सॉलिड एंगल जी।
आप ये देखें एक ही सवाल को मुख्तलिफ अंदाज में से ट्विस्ट करके पूछ रहा है जी। तो सवाल हुई है यानी बातें हुई हो रही हैं बार बार घुमा फिरा कर है तो बच्चे घबरा जाते हैं बाज अवकात कहते हैं ये देखें अगर इस तरह से जो पूछा गया है डिफाइन रेडियन एंटिटी रेडियन ये आपका 12 टाइम इस तरह से पूछा गया एग्जाम में यानी इस क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट दिया गया है। तो कहते हैं कि इसका तरीका सप्लीमेंट्री यूनिट्स क्या है कहते हैं जब जनरल कॉन्फ्रेंस ऑन वेट एंड मेजरमेंट जब हेल्ड हुई 1960 में फ्रांस के शहर पेरिस के मकाम पर और ऐसा यूनिट सिस्टम डेवलप किया गया तो कहा गया जी कि इसमें बेसिक क्लासिफिकेशन आपका दो थी एक आपके पास क्या बेस यूनिट्स थी और दूसरी क्या थी डेराइव यूनिट्स थी। तो कहते हैं ये आपके पास जो सप्लीमेंट्री यूनिट्स है ये ना बेस यूनिट में आता है ना ही क्या आता है डेराइव यूनिट्स में आता है यानी ये किसी में नहीं होता किसी क्लासिफिकेशन में एग्जिस्ट नहीं करता जी अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन जी। लिहाजा इसको फिर इलाका रखा के ग्रुप बनाया गया इसको हम क्या कहते हैं सप्लीमेंट्री यूनिट्स कहते हैं जी। इट इज नॉट जेट क्लासिफाइड स्टिल अप टू नाउ आइदर इन अ बेस यूनिट आर इन अ डेराइव यूनिट्स जी। तो सो इसको इलाका ग्रुप रखा गया इसको हम जो है सप्लीमेंट्री यूनिट्स कहते हैं। तो रेडियन को हमें बड़ी डिटेल से डिस्कस किया था कहते हैं रेडियन के पास इट इज अ यूनिट ऑफ प्लेन एंगल जी। कहते हैं जब हम सर्कल में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर मूव करते हैं तो कहते हैं दो रेडियो के दरमियान जो एंगल बनता है दैट इज कॉल्ड रेडियन और उस वक्त भी जो रेडियन होता है दैट विल बी इक्वल टू द कट ऑफ एन आर्क ऑन द सर्कमफेरेंस इट विल बी इक्वल टू द लेंथ ऑफ द रेडियस जी। कहते हैं कि जब आप लेकिन सर्कल में इस तरह से मूव करते हैं ये साइड पे मैं डायग्राम बना रहा हूँ तो कहते हैं यहाँ देखें सर्कल में इस जगह से इस जगह यहाँ आपने मूव किया है तो ये आपके पास क्या बनी है आर्क बनी है जी। कहते हैं इस आर्क की लेंथ क्या होती है इक्वल टू लेंथ ऑफ रेडियस के बराबर होती है यहाँ पे जो एंगल बनता है इसके सेंटर ऑफ स्फीयर पे दैट इज कॉल्ड अ रेडियन जी। इसे हम क्या कहते हैं रेडियन कहते हैं कि सर्कल में क्या है दो रेडियाई के दरमियान जो एंगल बनता है दैट इज कॉल्ड अ रेडियन वन व्हेन इट इज कॉल्ड अ रेडियन व्हेन लेंथ ऑफ आर्क इज इक्वल टू द रेडियस ऑफ द सर्कल सो इट इज कॉल्ड अ रेडियन इट इज द यूनिट ऑफ प्लेन एंगल। इफ देयर एनी क्वेश्चन देन डियर स्टूडेंट यू कैन आस्क नाउ स्टी रेडियन स्टूडेंट तो स्टी रेडियन जो है दैट इज द यूनिट ऑफ सॉलिड एंगल इट इज एंगल सबटेंडेड एट द सेंटर ऑफ स्फीयर स्फीयर दैट इज थ्री डायमेंशनल स्टूडेंट कीप इन योर माइंड स्फीयर इज थ्री डायमेंशनल एंड इट इज एंगल विच इज सबटेंडेड एट द सॉलिड स्टी रेडियन इट इज एन एंगल विच इज सबटेंडेड एट द सेंटर ऑफ ए सर्कल सॉरी सेंटर ऑफ स्फीयर एंड व्हेन देन इट्स कवर अप सरफेस एरिया विच इज इक्वल टू द स्केल ऑफ द रेडियस स्केल ऑफ द रेडियस ऑफ ए स्फीयर तो दैट इज कॉल्ड अ स्टी रेडियन यानी स्टी रेडियन क्या होता है सेंटर ऑफ स्फीयर पे जो एंगल बनता है कहते हैं उसके एंगल बनने की वजह से उसकी जो सरफेस एरिया लेता है स्फीयर के अंदर कहते हैं दैट विल बी इक्वल टू स्केल ऑफ द रेडियस ऑफ द स्फीयर देन इट इज कॉल्ड अ स्टी रेडियन एंड इट इज कॉल्ड अ three dimensional and we discuss it in the detail in the topic next students hamare paas jo question hai that is the differentiate between the base units and the derived units that is repeated two times in our exam or isko dusre tarike se bhi kaha gaya what are the base units and derived units to ye paas base units aur derived units kya hain give us example yani thoda sa isko ghuma kar aage pucha gaya and it is also repeated two times तो सो ये हमारे पास क्या है जी तो बेस यूनिट्स डेफिनेटली आपको पता है द यूनिट्स व्हिच आर यूज्ड फॉर द मेजरमेंट ऑफ बेस क्वांटिटी दैट इज कॉल्ड द बेस यूनिट्स या आप ये भी कह सकते हैं बेस क्वांटिटीज के साथ जो यूनिट मुंसलिक होती है मेजरमेंट करने के लिए दैट इज कॉल्ड बेस यूनिट्स एंड अदर यूनिट्स कैन बी डिराइव फ्रॉम द बेस यूनिट्स एंड देयर एग्जांपल्स आर दैट इज अ मीटर किलोग्राम सेकंड एम्पियर केल्विन कैंडेला and mole these are some examples of the base units so base units which are the units with, used for the measurement of base quantities that are called base units are on the basis of which we can also derive our derived units on the behalf of the base units so these are called the base units and derived units these are the units which are associated with the measurement for the derived quantities or we can also say that these units which are derived from the base units are called the derived units so so derived units here I told you derived units are associated with the derived quantities yani derived quantities ke liye jo units hum use karte hain measurement ke liye that is called as derived units
and these are derived from the base units. इनको base units हम क्या करते हैं, derive करते हैं. Sometimes supplementary units भी use कर लेते हैं. तो इनके example ये देखें, that is Newton is example, Joule, Newton the unit of force, Joule unit of work, Watt unit of power, Pascal that is the unit of pressure, etc. So these are the derived units which are derived from the base units. So these are called derived units, or we can say that units which are used to measure for measurement of the derived quantities are called the derived units. Next हमारे पास है question, that is the define meter and Kelvin. इसको भी हमने सिग्नल सिस्टम में बड़े डिटेल से किया था जी. तो मीटर क्या आपके पास कहता है, इट इज अ डिस्टेंस व्हिच इज ट्रेवल्ड बाय लाइट इन अ वैक्यूम ड्यूरिंग अ 103 मिलियन सेकंड, 103 मिलियन पार्ट ऑफ ए सेकंड जी. कहता है कि एक सेकंड के 103 मिलियन पार्ट ऑफ ए सेकंड लाइट जितना डिस्टेंस ट्रेवल करती है, इट इज कॉल्ड अ 1 मीटर जी. यानी 1 मिलियन के एक सेकंड के 1/300 मिलियन पार्ट ऑफ ए सेकंड में 1/300 मिलियन पार्ट ऑफ ए सेकंड देन लाइट कवर अ डिस्टेंस इन अ वैक्यूम, उसको हम क्या कहते हैं, 1 मीटर कहते हैं. और केल्विन ने बताया था दैट इज अ यूनिट ऑफ टेंपरेचर. तो कहता है इट इज अ फ्रैक्शन ऑफ 1/273.16 पार्ट ऑफ ए ट्रिपल पॉइंट ऑफ ए वाटर जी. तो ये 273.16 ये ऐसा टेंपरेचर है जहाँ पे क्या होते हैं तीनों सॉलिड लिक्विड एंड गैस, ये तीनों स्टेट में इस टेम्परेचर पर एग्जिस्ट कर रहे होते हैं. फॉर एग्जाम्पल वाटर की बात ले लें, कहता है ये वाटर की क्योंकि बात की गई है, तो वाटर इस टेम्परेचर पे क्या होता है, तीनों कंडीशन में सॉलिड लिक्विड एंड गैस तीनों कंडीशन में एग्जिस्ट करता है. कहता है इसका 1/10 जी. तो कहता है ये जो एक फ्रैक्शन होती है 1/273.16 दैट इज कॉल्ड अ केल्विन. Our next question, reduce the random and systematic error. How can we reduce it? So, किस तरीके से हम random and systematic error क्या कर सकते हैं, reduce कर सकते हैं? Now this is our question. तो reduce random error कैसे करना है? जैसा कि हमने बताया था random error क्या करना है? Take several measurements. इसका जो तरीका कार है random error जो reduce करना है, तो take several measurements several times. ठीक है, take measurements several times. एंड देन क्या करना है आपने, टेक एन एवरेज. उसके बाद क्या कर लेंगे, एवरेज ले लेंगे. यानी कोई भी आपको एक्टिविटी दी गई है डी स्टूडेंट्स, देन यू हैव टू टेक इट्स मेजरमेंट सेवरल टाइम्स. यानी बहुत दफा मेनी टाइम्स आप क्या करें, उस ऑब्जेक्ट की फरमाइश करें, फिर क्या कर लें जो भी रीडिंग है उनकी आप मीन ले लें, एवरेज ले लें. देन इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, रैंडम एरर को रिड्यूस कर सकते हैं जी. एंड सेकेंड इज हाउ टू रिड्यूस सिस्टमेटिक एरर. तो डी स्टूडेंट जैसा कि सिस्टमेटिक एरर बताया था कि इंस्ट्रूमेंट में पूर कैलिब्रेशन की वजह से होता है और एक खास अमाउंट ऑफ एरर ही क्या होता है बार बार सामने आ रहा होता है, या एक्चुअल से कुछ कम होता है या एक्चुअल फरमाइश से कुछ ज्यादा होता है. तो इसका क्या करना है, इसका दो तरीके हैं. एक आप क्या करना है कि एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट लेके उसकी रीडिंग और जो आपके पास खराब इंस्ट्रूमेंट है उसकी दोनों की रीडिंग को आपने कंपेरिजन करना है. यानी कि एक एक्यूरेट लेना और एक दूसरा खराब वाला लेना है, तो दोनों की रीडिंग को हमने क्या करना है, कंपैरिजन करना है. और या फिर दूसरा जो तरीका है क्या है, करेक्शन फैक्टर आपने अप्लाई कर देना है. करेक्शन फैक्टर को हमने डिटेल से डिस्कस किया था. करेक्शन फैक्टर का मतलब ये है कि हमें ये देखना है कि उस सिस्टमेटिक एरर में कितना एरर आ रहा है. वी हैव टू फाइंड आउट जीरो एरर, यानी हाउ मच अमाउंट ऑफ एरर इज देयर, दैट मे बी मोर देन एक्चुअल और मे बी लेस देन एक्चुअल. We have to find out the error and then we have to adjust that error. If there is a positive error, then we subtract from the observed reading, and if there is a negative error, we will add it in the reading. So that is called a correction factor. So these are two methods. We have to compare our reading with the accurate one. This is the first method, and second is applying a correction factor. So by this way, we can reduce our systematic error. Next, our question is, how can you determine the uncertainty in the time period? So time period में uncertainty कैसे आप find out कर सकते हैं? It's repeated 2 times, dear students. So we can find out the uncertainty in time period of experiment by dividing the least count of timing device by number of repetitions. So dear students, ये हम कैसे find out कर सकते हैं uncertainty in the timing experiment? तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? Least count of timing device divided by number of vibrations. ये हमारे पास फार्मूला है, इससे ये देख के मैंने अंडरलाइन कर दी है.
कि हमने जो अनसर्टेनिटी टाइम पीरियड एक्सपेरिमेंट्स में फाइंड आउट करनी है क्या होगा, लीस्ट काउंट ऑफ टाइमिंग डिवाइस डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वाइब्रेशन जी। इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं जो है इसमें एरर जो है फाइंड आउट कर सकते हैं, अनसर्टेनिटी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सपोज हमारे पास एग्जांपल क्या है जी कि हमने टाइम पीरियड मेजर किया है स्टॉप वॉच की मदद से, यानी हमारा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट क्या स्टॉप वॉच है। सपोज कर लिया हमने 20 वाइब्रेशन का टाइम पीरियड जो है वो फाइंड आउट किया है और हमारे पास जो टाइम पीरियड है 20 वाइब्रेशन का वो क्या है 40 सेकंड है जी। तो ये देखिए हमने टाइम पीरियड पहले फाइंड आउट करना है, टाइम पीरियड फॉर 20 वाइब्रेशन दैट इज द टोटल टाइम टेकन फॉर 20 वाइब्रेशन एंड डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वाइब्रेशन बाय दिस वे वी फाइंड आउट द टाइम पीरियड ऑफ द अवर सैंपल पेंडुलम जी। और उसके बाद हमने अनसर्टेनिटी फाइंड आउट करनी, तो तरीका क्या मैंने क्या बताया, लीस्ट काउंट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वाइब्रेशन जी। तो सो आपके पास क्या है लीस्ट काउंट जो अनसर्टेनिटी आई है दैट इज 0.005 सेकंड जी हमारे पास अनसर्टेनिटी आई है। तो सो ये आप देखें 2 सेकंड व्हिच इज अ टाइम पीरियड फॉर सिंपल पेंडुलम एंड 0.005 सेकंड दिस इज अ अनसर्टेनिटी जी। तो अनसर्टेनिटी मीन प्लस माइनस मीन may be it more than actual measurement and may be it more than less measurement. So, so we have to adjust by applying a correction factor. So by this way, तो इसमें जो दो बातें पूछी गई है कि हमने uncertainty कैसे find out करना है, तो उसका uncertainty find out करने के लिए क्या करना है, least count of timing device divided by total number of vibration और साथ ही time period हमने find out किया है that is our total time for 20 vibration जो हमने स्पोज किए दैट इज 40 सेकंड डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वाइब्रेशन। इस तरीके से हमने पहले उसका टाइम पीरियड फाइंड आउट किया, फिर हमने उस टाइमिंग डिवाइस की अनसर्टेनिटी फाइंड आउट किया दैट इज लीस्ट काउंट डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन। सो बाय दिस वे वी हैव टू फाइंड आउट आवर टाइम पीरियड एंड आल्सो अनसर्टेनिटी इन द टाइम पीरियड एक्सपेरिमेंट्स। सो दिस इज ऑन योर स्क्रीन 2 सेकंड प्लस माइनस 0.005 एंड वी हैव टू अप्लाई अ करेक्शन फैक्टर फॉर द find out the uncertainty and adjust it. Any question to student, then you have to ask. Our next question is, the period of simple pendulum is measured by a stopwatch. What type of error are possible in the time period? So, dear student, this question is repeated 25 times and different physics paper of the board exam